मधु न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइंस। अजमेर के पुलिस लाइन में सोमवार को पुलिस दिवस समारोह का आयोजन किया गया। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले पुलिस कर्मियों को सम्मानित किया गया। सोमवार को पुलिस दिवस समारोह का आयोजन किया गया। इस दौरान पुलिस सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले पुलिस कर्मियों को सम्मानित भी किया गया। रेंज स्तर पर आयोजित कार्यक्रम में आईजी उपेंद्र पाल सिंह द्वारा डीजीपी डिस्क सर्वोत्तम, अति उत्तम और उत्तम पदों के 604 श्रेष्ठ पुलिस कर्मियों को सम्मानित कर उनका उत्साहवर्धन किया गया। आपका सीओ करणपुर जय सिंह राठौर। ओह वेरी गुड। हाँ ये तो बहुत बढ़िया। आप अजमेर के रहते हैं? नागौर जिले में रहता हूँ। बाकी आपका तो कोई बच्चा या दामाद? पकड़ो उधर से पकड़ लो। क्या बताया? ये जिला नागौर से और जिला टॉप से बनाराम, राधेश्याम, श्री हरभजन और शिवराज। नरेंद्र सिंह, श्री हीरालाल, श्री ओम प्रकाश, श्री प्रेम प्रकाश, श्री कालू राम और श्री रतन भैया सर। इसके बाद हेमंत गिरी आगे बढ़े। अगले क्रम में आमंत्रित है श्री मोहन, श्रीमती। इसके बाद ब्रजलाल, शंकर सिंह, सुखराम, श्रवण लाल, श्रीमती राधा, सुरेंद्र सिंह, मनमोहन आगे बढ़े। मान सिंह, श्री हिम्मत सिंह, श्री राम निवास, श्री भागचंद, श्री महेंद्र सिंह, श्री महेंद्र सिंह। इसके बाद श्री विजेंद्र सिंह, सर एक बार सर। सुमेर कुमार, श्रीमती। इसके बाद श्री मुकेश कुमार आईजी ऑफिस से, वो यहाँ मौजूद नहीं है। श्री सरकरा, महिला कांस्टेबल 27-2 जिला अजमेर से। श्री आशीष कुमार, एएसआई। थोड़ा सा रास्ता दे दीजिए, बाकी लोग जिन लोगों को ये सेवा चिन्ह मिले हैं उनको जाने के लिए रास्ता दे दें। ठीक है ठीक है। 1855 जिला। संगीता जी और जो भी इस पूरे प्रोग्राम में जुड़े इन सबको मैं पूरी सबके बिहाफ पे पूरी अजमेर रेंज की तरफ से बधाई देता हूँ कि उन्होंने इस प्रोग्राम को करवाने में इतनी पूरी मेहनत की। और आज पुलिस लाइन अजमेर में राजस्थान पुलिस स्थापना दिवस समारोह का आयोजन किया गया, जिसके तहत सेरेमोनियल परेड, उसके उपरांत अलंकरण समारोह जिसको चिन्ह वितरण कहते हैं या मेडल सेरेमनी, वो किया गया। इसके तहत पुलिस कर्मियों को डीजीपी डिस्क, उत्तम सेवा चिन्ह, अति उत्तम सेवा चिन्ह और सर्वोत्तम सेवा चिन्ह इससे अलंकृत किया गया। और पूरी रेंज स्तर का फंक्शन जो है आज अजमेर पुलिस लाइन में किया गया। इसमें रेंज के सभी एसपी साहिबान ने अपनी अपनी टीम के साथ पार्टिसिपेट किया और यहाँ इस रेंज के जो पुलिसकर्मी जिन्होंने मेडल आज जिनको मिला है उनको वो मेडल लगाया। आज के दिन का खास मैसेज यही है कि अपना जो पुलिस का मोटो है उसके तहत काम करें। अपनी जो है हमको डिसिप्लिन कायम रखना है और अच्छा काम करना है और मेडल्स लेने हैं। जिसको पहला मेडल मिला है उत्तम सेवा चिन्ह, उसको सेकंड मेडल अति उत्तम सेवा चिन्ह लेना है। जिसको सेकंड मिला उसको थर्ड सर्वोत्तम सेवा चिन्ह लेना है। डीजीपी डिस्क लेनी है, प्रमोशंस लेने हैं। और इस सब काम करते करते अपनी जो आचार संहिता है राजस्थान पुलिस की, उच्च किरदार है, उसको याद रखना है। गेट
थाना इलाके में मारपीट कर महिला को उठा ले जाने का मामला सामने आया। अजमेर के अलवर गेट थाना क्षेत्र स्थित मदारपुरा निवासी प्रकाश सिंह रावत ने शक्ति सिंह, प्रताप, ज्ञानी, गणपत और पवन के खिलाफ मारपीट कर पत्नी को उठा ले जाने का मुकदमा दर्ज करवाया। जानकारी देते हुए अलवर गेट थाने के एसआई विजेंद्र सिंह ने बताया कि मदारपुरा निवासी प्रकाश सिंह रावत ने थाने पर उपस्थित होकर शिकायत दर्ज करवाई कि उसका पुत्र प्रकाश सिंह रावत ने दर्ज कराया है कि शक्ति सिंह, प्रताप, ज्ञानी, गणपत, पवन वगैरह मेरे घर पे आए और मारपीट की और मेरी औरत को उठाकर ले गए। इनके क्योंकि पूर्व का मामला चल रहा है, इसका प्रकाश सिंह का पुत्र है कुलदीप, जो उसकी लड़की को पहले लेकर 3-4 दिन पहले लेके भाग गया था। उस बात को लेकर बात करने के लिए वहाँ गए थे, उस पर झगड़ा हो गया, इस प्रकरण दर्ज कर अनुसंधान किया। किन धाराओं में मुकदमा तो 452, 341, 323, 365। प्रकाश के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज है? मैं प्रकाश के खिलाफ नहीं है, वो NTR थी इसके बेटे को। कहाँ रहते हैं? मदारपुरा। ठीक, आपका नाम? विजेंद्र सिंह ऐसे थाना पर। कुडोल क्षेत्र में नशेड़ी ने खड़ी मोटरसाइकिल में लगाई आग। क्षेत्रवासियों ने नशेड़ी को पुलिस के हवाले किया। पीड़ित ओम प्रकाश ने बताया कि आरोपी बिरजू नाथ जुआ सट्टा खेलता है, नशेड़ी प्रवृत्ति का है, जिसके विरुद्ध पूर्व में 3-4 मामले दर्ज हो रखे हैं, जिसमें एक छेड़खानी का मामला भी दर्ज है। 5 साल पूर्व भी आरोपी ने मोटरसाइकिल में आग लगाई थी। बीती रात आरोपी बिरजू नाथ पीड़ित श्रवण नाथ के घर आया था और ओम प्रकाश के घर के बाहर खड़ी मोटरसाइकिल को बिरजू ने आग लगाकर फरार हो गया। मैंने यहाँ पर आया था श्रवण नाथ जी घर पे। मैंने जैसे अंदर आया, पीछे से बिरजू नाथ ने आग लगा दी मेरी मोटरसाइकिल के अंदर। क्यों लगाई? क्या पता, मेरे को क्या मालूम। तो इसने क्या पहले भी गाड़ियों में आग लगा चुका है? पहले भी लगाया था आग इसकी गाड़ी में, खुद में। अच्छा, तो आप यहाँ बुडोल किस लिए आए थे? ऐसे आया था, मेरी बाइक इधर खराब हो गई थी, उसको लेने आया था। श्रवण नाथ जी घर कोई काम था, इसलिए मैंने इधर आया। तो बाहर अंदर आया, फिर बाद में पीछे से बाइक में आग लगा दी। आपका नाम? ओम प्रकाश। कहाँ का निवासी हो? घेलपुर। अजमेर के फायसागर रोड इलाके में बेसमेंट की खुदाई के दौरान पड़ोसी का मकान भरभराकर गिर गया। हादसे में परिवार के कई सदस्य हुए चोटिल। अजमेर के फायसागर रोड इलाके में बेसमेंट की खुदाई के दौरान पड़ोसी का मकान भरभराकर गिर गया। हादसे में परिवार के कई सदस्य चोटिल हुए और पीड़ित का पूरा परिवार आशियाना उजड़ गया है। पीड़ित परिवार ने सोमवार को जिला पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंपकर न्याय की गुहार लगाई है। संदर्भ में किससे मिलना है आज? ये जो हमारा मकान जो गिरा उसने 50 फीट नीचे खोद दिया है और जो आ भी नहीं रहा सामने और फोन पे फोन लगा रहे तो भी कुछ नहीं सुन रहा। और हम सब रोड पे हैं, सारे बच्चे, ना खाने का है, ना पीने का है, ना सोने का। और बच्चों को कितनी चोट आई है, महिलाओं को कितनी चोट आई है, आप सब देख रहे हो। और हमें धमकियां दे रहा, गंदी गंदी गालियां दे रहा, कह रहा कि तुम्हें यहीं काट दूंगा, तुम कुछ नहीं बिगाड़ सकते हमारा। कौन दे रहा गालियां? वो जो दिलीप पबलानी है वो गालियां दे रहा है और लोगों से गालियां दिलवा रहा है। उसके जो भी है वहाँ पर है, जो उसने जितने भी गुंडे जो भी कर रखे हैं सब खड़िया कर रखे और कह रहे कि मीडिया मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, सरकार मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मैं जयपुर से परमिशन पास करवा के लाया हूँ, तुम्हें यहीं कटवा दूंगा, तुम्हें यहीं मरवा दूंगा, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आप क्या चाहते हो उसमें? हम चाहते हैं कि हमारे साथ है, हमारा मकान का बच्चे हमारे रोड पर हमारे खाने का और छोड़ने का कुछ भी नहीं है और बच्चों की इतनी चोट आई है। और हम चाहते हैं कि हमें मुआवजा दे और हमें हमारा घर दिलवाए, हम ये चाहते हैं बस। आज जो भी नुकसान हो वो हमारा नुकसान भरे, हमारा ठीक है। आज किससे मिलने हैं? आज हम कलेक्टर साहब को भी हमने कहा है और हम नगर निगम में भी जाएंगे और कमिश्नर साहब को भी हमने कहा है। क्या आश्वासन दिया कलेक्टर साहब ने? एसपी साहब ने तो कहा है कि जो भी कार्रवाई होगी हम करेंगे। ठीक है, आपका नाम? हमारा नाम नूरजहां है और हम इनकी बेटी हैं। टेम्पो चालक सरसों से भरे कट्टे चुराकर भाग रहा था। लोगों ने टेम्पो चालक को किया पुलिस के हवाले। पुलिस कर रही है पूछताछ। स्टेशन के पास अज्ञात टेम्पो चालक सरसों से भरे कट्टे चुराकर भागे। चलते ट्रक में से 8 से 10 सरसों के भरे कट्टे रोड पर गिरे। ट्रैफिक पुलिस की मुस्तैदी से 2 टेम्पो चालकों को ट्रैफिक पुलिस व स्थानीय लोगों की मदद से पकड़कर पुलिस थाने ले जाया गया। क्या मामला है सर? वो क्या है, रास्ते में बोरी गिर गई थी मेरी।
कितनी बोरियां गिरी? वहाँ पे 10-12 बोरी। फिर मैंने गाड़ी सर आगे लगे, गाड़ी यहाँ पे आगे लगाई, वहाँ से टेम्पो वाले कट्टे भर के ले जाने लगे। पहले से क्या पता कि 2-3 दिन लगे थे और बनाए थे यहाँ पे। तो कितने कट्टे लेके गए अभी? पहले पता नहीं कि 2-3 लगे, पहले तो अभी 3-4 चीज़ में है टेम्पो में। तो ये आप कहाँ से लेके आ रहे हो ट्रक? ये मेरठा से लेके आए और अलोट जाना सर। अलोट जाना? हाँ अलोट सर। आपका नाम? पूरा नाम है साहब, मेरा नाम। कहाँ से हो? थावला से। में स्वच्छ भारत मिशन के तहत भाजपा युवा मोर्चा की ओर से बस स्टैंड सर्किल पे स्वच्छता अभियान किया गया। सोमवार को मसूदा कस्बे में स्वच्छ भारत मिशन कार्यक्रम के अंतर्गत प्रातः 9 बजे भारतीय जनता युवा मोर्चा द्वारा मसूदा स्टैंड पर राव नारायण सिंह सर्किल पर साफ सफाई का आयोजन किया गया। स्वच्छ भारत मिशन के जिला संयोजक वीरेंद्र सिंह कानावत के निर्देशन में आयोजित कार्यक्रम में भारतीय जनता युवा मोर्चा और भारतीय जनता पार्टी के कई पदाधिकारी और कार्यकर्ता मौजूद रहे। अजमेर के टाटगढ़ रोड जलदाय कार्यालय के बाहर पानी के प्रेशर से लाइन ब्लास्ट हो गई, हजारों लीटर पानी सड़क पर बहा। ब्यावर शहर के टाटगढ़ रोड स्थित जलदाय विभाग के कार्यालय के बाहर सोमवार को उच्च प्रेशर के चलते पेयजल सप्लाई लाइन ब्लास्ट हो गई। पाइपलाइन के ब्लास्ट होने के जाने के कारण हजारों लीटर पानी सड़कों पर बह गया। लाइन से बहते पानी के कारण पार्श्वनाथ अस्पताल वाली रोड पर ब्रह्मानंद धाम वाला रास्ता जलमग्न हो गया। क्षेत्र के जमालपुरा गांव में सूने मकान में नकदी व जेवरात चोरी, पुलिस कर रही है जांच। ब्यावर अज्ञात चोरों ने शहर के जमालपुर स्थित एक सूने मकान में घुसकर चोरी की वारदात को अंजाम दे दिया। इस दौरान अज्ञात चोरों ने मकान से सोने चांदी के जेवरातों के साथ साथ नकदी भी चुरा ले गए। जानकारी मिली है कि मकान मालिक अपने परिवार सहित मुंबई गया हुआ था। पीछे से मकान को सूना देखकर चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया। सदर थाना पुलिस ने युवक को जिंदा कारतूस व देसी पिस्तौल सहित किया गिरफ्तार। ब्यावर सदर थाना पुलिस ने मुंदरी मेदरातान इलाके से एक युवक को अवैध देसी पिस्तौल एवं 2 जिंदा कारतूस सहित गिरफ्तार किया। उसे न्यायालय में पेश किया गया, जहां से 2 दिन के रिमांड पर सौंपा गया। पुलिस अब युवक से पता लगाने का प्रयास कर रही है कि उक्त युवक ने हथियार कहां से खरीद किया है। बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। फिर मिलते हैं ताजा खबरों के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए